पहले के लोग कहा करते थे कि एक चिड़िया आती थी, उसको मर चिरैली कहते थे कहीं कहीं, तो अगर वो रोती थी या बोलती थी तो लोग कहते थे कहीं ना कहीं मौत होगी, किसी न किसी की मौत होगी। तो अब ये बताइए, किसी चिड़िया के रोने से कोई इंसान मरने लगे तो दिन भर जो चरिंद परिंद हैं जिनके रोने की आवाज़ को हम समझते भी नहीं हैं, न जाने कितने रोते होंगे, तो वो भी तो अल्लाह की मखलूक है, उसको भी तो इस दुनिया में रहने का हक मिला है। वो भी अपने तरीके से आवाज़ निकालते हैं जैसे इंसान अपने तरीके से आवाज़ निकालते हैं। लेकिन लोग बोलते नहीं, वो बच्चे की तरह रो रहे थे, या बिल्ली रात में रो रही थी जिसकी वजह से परेशानी आने वाली थी। ये सब जिहालत की बातें हैं और इससे बचना चाहिए।